This video is sponsored by Free Music Ringtones for Android। इस ऐप के अंदर आपको बहुत सारे रिंगटोन्स देखने को मिल जाएंगी और आप इसको बहुत आसान तरीके से डाउनलोड भी कर सकते हैं। इस ऐप के अंदर आपको डेली न्यू रिंगटोन्स अपडेट होती रहती है। इस ऐप के अंदर मोस्ट पॉपुलर रिंगटोन्स भी आपको देखने को मिल जाएंगी और आप इसे सुन भी सकते हैं और डाउनलोड भी कर सकते हैं। रिंगटोन डाउनलोड करने के लिए कोई भी आपकी पसंद के रिंगटोन पर क्लिक करना होगा और आपको एक डोर वाला आइकन दिखेगा, उस पर क्लिक करते हैं आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। फर्स्ट तो है डाउनलोड, यहाँ से आप रिंगटोन को डाउनलोड कर सकते हैं। और दूसरा है सेट अलार्म, यहाँ से आप अलार्म के रिंगटोन भी सेट कर सकते हैं। तीसरा मेरा फेवरेट है क्योंकि ये बहुत अच्छा फीचर है। इसकी मदद से आप सेट कॉन्टैक्ट रिंगटोन मीन्स आप अपने कॉन्टैक्ट के रिंगटोन पर भी सेट कर सकते हैं। और चौथा है सेट नोटिफिकेशन, आप नोटिफिकेशन रिंगटोन भी यहाँ से सेट कर सकते हैं। और पांचवा है सेट रिंगटोन्स, आप अपनी रिंगटोन भी यहाँ से सेट कर सकते हैं। और इस ऐप के अंदर बहुत सारी कैटेगरीज भी देखने को मिल जाएंगी, जैसे कि मैसेज, नोटिफिकेशन, पॉप रिंगटोन्स, रॉक रिंगटोन्स, डेक रिंगटोन्स, फंकी रिंगटोन्स, फनी रिंगटोन्स एंड रोम रिंगटोन्स और बहुत सारी। गाइस ये बहुत अच्छा है, आपको यहाँ से बहुत सारी रिंगटोन्स देखने को मिल जाएंगी। इस ऐप की डाउनलोड लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप वहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। Breathe, but that's alright. Hush.